मेरा छोटा स्कूल के यूकेजी चिल्ड्रन, यस। सो अभी यू कैन सी हियर साउंड ऑफ वॉवल EA वर्ड्स, और इसके बारे में हम बहुत इंटरेस्टिंग सी अभी एक स्टोरी भी शिल्पा मैम आपको कराएंगी, और हम बहुत अच्छे से इनको रिवाइज भी करेंगे और हम इनको देखेंगे भी लाइक दिस। ये देखेंगे आपके सामने बहुत सारे ये वर्ड्स हैं, वॉवल EA वाले वर्ड्स, यस, लाइक BEA के बीक, HEAD हेड, लाइक WEA के वीक, हाँ, DREAD ड्रेड, STEAD स्टेड, और ये देखो PEA के पीक। हाँ, आप मतलब साउंड पर ध्यान देना, EA की मैं बात कर रही हूँ लगातार, लाइक MEAT मीट, BREAD ब्रेड, ये मिक्स्ड वर्ड्स हैं, ओके। BEAT बीट, और ऑब्वियसली हम लोग इसके बारे में पहले से पढ़ चुके हैं, ये रिवीजन टाइम है। THREAD थ्रेड, मैं मिक्स वर्ड्स ही पढ़ रही हूँ बिल्कुल। BEAST बीस्ट, लाइक HEAT हीट, SWEAT स्वेट, लाइक BREAK ब्रेक, और ये क्या है बताओ, FEAS के फेस्क, लाइक, और MEAT मीट हम लोग पढ़ चुके हैं। तो ये दीज ऑल आर मिक्स वर्ड्स। अब हम जो है एक बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरी को हम लोग EA साउंड वाली स्टोरी को हम लोग देखेंगे और सुनेंगे भी। दिस इज़ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, यस। ड्राई वॉज सिक एंड वुड नॉट ईट। इसमें लिखा है कि ड्राई जो है वो बहुत बीमार था और वो बिल्कुल भी कुछ भी नहीं खाएगा। यस, आई गॉट हिम अ पीच। देखो इसमें जो है EA जो साउंड वर्ड्स हैं वो आप बहुत उसको ध्यान से सुनेंगे। सो ड्राई वॉज सिक एंड वुड नॉट ईट, आई गॉट हिम अ पीच एंड ही डिड नॉट ईट, आई मेड हिम सम व्हीट। देख रहे हो आप, EA वर्ड लगातार कॉन्टिन्यूशन में आप देखेंगे, EA वर्ड्स की साउंड भी आप देखेंगे। एंड ही डिड नॉट ईट, देखो व्हीट में आई ना साउंड, व्हीट, हाँ। ही डिड नॉट ईट, आई गेव हिम अ बिट ऑफ आई गेव हिम अ बिट ऑफ टी टू सिप सिप सिप। ओके, सो ड्रे सिप्ड द टी, कैन आई प्लीज़ हैव मोर टी। उसको अच्छी लगी टी क्योंकि उसने सुबह से कुछ खाया नहीं था। सेड ड्रे, आई वॉज ग्लैड दैट ड्रे लाइक्ड द टी, आई गॉट हिम मोर टी विद अ बिट ऑफ क्रीम। ये देखो दोबारा से E और A आ गया है यहाँ पर, क्रीम। आई गॉट हिम अ प्लेट ऑफ मीट, MEAT, ये देखो आ गया, EA साउंड आ गया यहाँ पर, मीट। And cheese to eat, I was glad he liked the tea, meat and cheese. I was glad that Dre started to eat. इसमें बेसिकली ये EA वाला जो साउंड वर्ड है, इसको हम लोग इस स्टोरी के अंदर हम वही देखेंगे बार बार, EA साउंड कहाँ कहाँ आ रहा है। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल व्हीट में है, WHEAT व्हीट में आप इसका साउंड सुन सकते हैं। और कहाँ पर हमने देखा था, क्रीम, EA, लाइक दिस। तो आपका जो है ये रिवीजन भी हो गया, अरे कि बहुत ही प्यारी सी एक्टिविटी भी हो गई, स्टोरी भी हो गई। कितना खूबसूरत, कितनी इम्पॉर्टेंट और कितनी सुंदर तरीके से हमने इसको रिवाइज़ किया है। यस, वी विल डू इट, EA।